चलो देखो तो आमर जो ड्रग्स कफ सिरप ड्रग्स अगेंस्ट जो स्पेशल ड्राइव एसपी संबलपुर साहब निर्देश क्रम चली आप देखिथे आम तार भितर गुड़ाए लोक अरेस्ट कर फरवर्ड कलु गुड़ाए कफ सिरप जबत कराई तो से आज आम पाखे गोटे विशेष सूत्र गोटे खबर पाई आमर आई धनुपाली सुब्रत पाणिग्राही और से टीम 5:30 पाखापी जो खबर पाई जे आमर जो रेलवे स्टेशन सिटी रेलवे स्टेशन रही तारी पछपटे जो झांकरपड़ा रही से किसी पिला गैदर अच्छा से कफ सिरप डीलिंग चली तो से सागे सागे टीम रेड करते 5 जन पिला विथ गोटे एक्सयूवी कार गोटे स्कूटी को डिटेन करते तलासी माने पचरा उचरा कले तलासी कला समय से 12 पेटी कोरेक्स थिला जेहेतु एनडीपीएस एक्ट से केस होची तो से आमर एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट प्रेजेंस तार आम सर्च सीजर कराई से टोटाल 1440 बोतल कफ सिरप गोटे एक्सयूवी कार गोटे स्कूटी 4टा मोबाइल फोन और 10,000 टंका टोटाल आमर जब्त सीज कराई से 5 जन पिला जो एमडी तस्लीम सुनापाली एमडी आतिफ सुनापाली एमडी आक्राम से भी आमर जो अच्छी डियर पार्क पाखर एवं बिट्टू एलियास एसके जैरुद्दीन जो मोतीचिरार आ जड़े शांतनु दास साहू कॉलोनी तो एमती 5 जन को से बर्तमान अरेस्ट होती फरवर्ड होती से जो रिपोर्ट से आधार में आम धनुपाली थाना केस नंबर 504/2024 अंडर सेक्शन 21B 29 एनडीपीएस एक्ट रजिस्टर्ड होती बर्तमान 5 जन को अरेस्ट कराई एवं से जो कफ सिरप गुड़ाक जो आम इन्वेस्टिगेशन तो पचराउचरा कला समय जना पड़ी से कफ सिरप वेस्ट बेंगल चोरा चालाण होकर आसाला कि अलरेडी से डिस्पर्स करते जो टोटाल 12 पेटी थिला टोटाल बर्तमान जहाँ सीजर होती तार एप्रोक्सीमेट कॉस्ट 5 लाख टंका हेबो जो जो मैंने जी सप्लाय देइतिला जो मैंने अलरेडी नहीं सारी डाउन चेन से तदंत परिसरभुक्त कर निश्चित भाव में अरेस्ट करूँ एवं ये जो स्पेशल ड्राइव जोटा चली आम चेष्टा करूँ जे संबलपुर सहर को गोटे माने ड्रग्स निशामुक्त करने से प्रयास चल प्रयासटा जारी रही से जोटा रही जो इन्वेस्टिगेशन प्रोसीजर जोटा अच्छी से आम मूल जोटा अच्छी से निश्चित भाव में आम अनार्थ करने चेष्टा करुचु किंतु जितकी आमको इनफॉरमेशन आसुच्छी जो केस अच्छी आम निश्चित भाव देखू तार मूल चर कौटी अच्छी निश्चित भाव धरने चेष्टा करूँ।